गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो वेलकम टू दिस चैनल ऑफ नॉलेज एंड विजडम. लॉट ऑफ वीडियोज ऑन बैंकिंग, फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स आर अवेलेबल ऑन दिस चैनल, एंड इफ यू डिवेलप हैबिट ऑफ वॉचिंग 10 to 15 वीडियोज पर डे, यू कैन बी हाईली नॉलेजेबल इन बैंकिंग. एंड इन दिस प्ले लिस्ट वी हैव ट्राई टू गिव यू ऑल लेटेस्ट इंफॉर्मेशन इन बैंकिंग, ट्रेडिशनल इंफॉर्मेशन, फंडामेंटल इंफॉर्मेशन. So today RBI has come out with its monetary policy. And what are the changes and what are the major takeaways from the credit policy that we will discuss in this video. So first is increase in repo by 0.5 percentage point, 50 basis points, 0.5%. That means now new repo is 5.4%. SDF is 5.15%. MSF is 5.65%. Bank rate is 5.65%. Reverse repo remains unchanged, 3.35%. CRR is 4.5%. SLR is 18%. Now, the key takeaway in RBI policy is country is facing continuous outflow of foreign currency. So, the recent month country has seen outflow to the tune of $13.3 billion. Then credit growth is positive factor. Credit growth is 14% as compared to corresponding period of 5.5%. So very good news for banks. Banks continue to show good growth in credit. Inflation for quarter two is projected at 7.1%. And foreign exchange reserve has fallen to $573.9 billion as at 29th of July 2022. So these are the key takeaways from the Reserve Bank policy that is announced today. Every 2 months, they come out with the review of monetary policy. The purpose of monetary policy is to keep the economy in good health. What is monetary policy? What are the various tools of monetary policy? How these are regulated? All these are contained in our playlist. So the moment you watch all the videos, you will be able to understand all the technical terms that is being used by Reserve Bank of India in its credit policy. So I will advise you to go through these videos so that you are highly knowledgeable. As far as current affairs is concerned, I have suggested you a very good source. Link is available in description. Click the link. You will land up on an app. Download the app and take current year plan, apply coupon code AA03 to have 10% off. Read current affair from there. If you want to have good knowledge in banking, what should be done? Watch few videos per day. Many of you may be from a non-commerce background. So sometimes when you watch this video for the first time, you may not understand everything. Then you should continue to watch once again. Now you will be able to link something. And the third round of viewership will give you very, very strong idea about banking, finance and economics. So repeated watch, continuous flow of information will help you to have very sound knowledge in banking. This channel provides you this opportunity to be knowledgeable in the field of banking, finance and economics. Take advantage of this. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. आपका इस चैनल नॉलेज और विजडम पे स्वागत है. ये चैनल ऐसा चैनल है जहां हमने बहुत सारी वीडियोस बैंकिंग, फाइनेंस, इकोनॉमिक्स पे आपके लिए दी हैं. ये सारी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल है. इन वीडियोस में जो भी लेटेस्ट घटना घटती है वो आपको बताई जाती है. जो ट्रेडिशनल चीज़ें हैं वो भी बताई हुई हैं, जो फंडामेंटल चीज़ें हैं वो भी बताई हुई हैं. तो 10 से 15 वीडियो यदि आप रोज़ देखते हैं तो आप देखेंगे धीरे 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 करके आपकी नॉलेज बढ़ती जा रही है. आज की मेजर डेवलपमेंट क्या है? आज की मेजर डेवलपमेंट है RBI की मॉनिटरी पॉलिसी. उसमें क्या क्या मेजर टेक अवेज हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे. पहली चीज़ है रेपो रेट का बदला जाना. आज आधा प्रतिशत मींस 50 बेसिस पॉइंट रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को बढ़ा दिया है, वृद्धि कर दी है.
तो अब नया रेपो रेट क्या हो गया 5.4%, एसडीएफ रेट क्या हो गया 5.15%, एमएसएफ रेट क्या हो गया 5.65%, बैंक रेट क्या हो गया 5.65%, पर रिवर्स रेपो अभी भी 3.35% ही रहेगा क्योंकि उसकी रेलिवेंस ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है। सीआरआर है 4.5%, एसएलआर है 18%। तो ये हमारे की रेट्स हैं। अब इसके अलावा आरबीआई ने कुछ मुख्य मुख्य बातें बताई हैं अपनी पॉलिसी में। पहला बताया कि फॉरेन करेंसी पे आउटफ्लो हो रहा है लगातार कुछ महीनों से, और ये लगभग 13.3 बिलियन USD है, 13.3 बिलियन USD भारत से करेंसी बाहर गई है। तो ये एक चिंता का विषय है क्योंकि हमारे इम्पोर्ट्स ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट्स कम हैं, और नेट जो फ्लो पे फर्क आ रहा है वो इतना आ गया। फिर क्रेडिट ग्रोथ जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो आरबीआई ने बताई है कि इस बार अच्छी चल रही है। बैंकों की क्रेडिट ग्रोथ है 14% की, जो कॉरस्पॉन्डिंग पीरियड में 5.5% थी। तो ये पॉजिटिव फैक्टर है। इन्फ्लेशन अभी हायर ही है और Q2 के अंदर ये माना जा रहा है कि ये 7.1% की रेंज में रहेगी, जो आरबीआई की 4%± 2% की रेंज है उससे ऊपर ही है। इसके बाद फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व गिर के $573.9 बिलियन रह गए हैं 29 जुलाई को, ये सूचना आरबीआई ने दी। अब आप ये देखेंगे आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसका क्या उद्देश्य है, आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी में जो डिफरेंट शब्द यूज हुए हैं उनका क्या अर्थ है, ये कई बार आप यहाँ पर आकर अटक जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी जो प्लेलिस्ट है उसमें ऑलरेडी कवर्ड है। तो यदि आप सारी वीडियोस देख लेते हैं तो आपको ये सारे शब्द आसानी से समझ आ जाएंगे। आप करंट अफेयर के लिए क्या है, करंट अफेयर के लिए मैंने आपको अच्छा सोर्स दे दिया, लिंक दे दिया, इस लिंक को क्लिक करेंगे एक ऐप पे पहुंचेंगे, ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, करंट ईयर का प्लान ले लें, कूपन कोड AA03 लगा दें, 10% आपको ऑफ आ जाएगा। अब वहाँ से आप करंट अफेयर पढ़ लें। अगर आपको बैंकिंग में अच्छी नॉलेज हासिल करनी है तो आपको 10 से 15 वीडियो रोज़ देखने की आदत डालनी चाहिए। अब इसमें कई नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हैं, अब जब वो इन वीडियोस को देखेंगे पहली बार में उनको समझ नहीं आएगा क्योंकि एक नया सब्जेक्ट है ना, तो जब आप पहली बार देखेंगे तो हो सकता है कुछ कुछ बातें आपको समझ आ जाए, कुछ ना आए। तो क्या करना है, दोबारा देखिए फिर आप इन वीडियोस को, सेकेंड राउंड ऑफ व्यू करिए, बार बार इन वीडियोस को देखिए, कुछ चीज़ें अब लिंक होनी शुरू हो जाएंगी। तीसरी बार अगर आप देख लेंगे तो काफ़ी हद तक आपकी नॉलेज बैंकिंग के अंदर शानदार हो जाएंगी और वो आपको सारे के सारे इंटरव्यूज़ में और जनरल अवेयरनेस के पेपर में मदद करेंगे, और अगर आप ऑलरेडी बैंक एम्प्लॉइज हैं तो बैंक में काम करने में भी आपको मदद करेगी। गॉड ब्लेस यू ऑल।